Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Today's topic of my video is Alexander Pope. Alexander Pope का lifespan 1688 to 1744 था. इन्होंने Augustan age जो कि 1700 to 1745 था, इसको rule किया था. Alexander Pope is very important poet of neoclassical age. Neoclassical age का time span 1660 to 1785 था. Neoclassical age can be divided into Restoration period, Augustan age and age of sensibility. Restoration period का time span 1660 to 1700 था, जिसको John Dryden ने dominate किया था. Augustan age का time span 1700 to 1745 था, जिसको Alexander Pope ने dominate किया था. And age of sensibility या फिर transition age का time span 1745 to 1785 था, जिसको कि Dr. Samuel Johnson ने dominate किया था. So in this video, we will study about Alexander Pope who has dominated Augustan age. Alexander Pope के बारे में Dr. Johnson ने लिखा है, If Pope be not a poet, where poetry to be found? This is very important quote written by Dr. Samuel Johnson. Matthew Arnold ने भी Dryden and Pope को classics of our prose कहा है. So again, this is very important question. Who called Dryden and Pope as classics of our prose? Matthew Arnold. Pope का जन्म 1688 में हुआ था. उनको ऐसी बीमारी थी जिससे कि उनकी bones affect हुई थी. And he was only 4 feet 6 inch tall. That means he had very short height. और उनको hunchback की भी problem थी. तो उनको physical deformity थी. हंचबैक की और उनकी हाइट भी बहुत ज़्यादा छोटी थी. वो सोसाइटी से बिल्कुल अलग रहते थे, बिल्कुल एलियनेट रहते थे, जस्ट बिकॉज उनका धर्म रोमन कैथोलिक था और उनको फिजिकल डिफॉर्मिटी थी, हाइट छोटी थी और उनको हंचबैक की प्रॉब्लम थी. तो वो सोसाइटी से बिल्कुल अलग रहते थे. ऑगस्टन एज वॉज द एज ऑफ क्वीन एन. इसमें क्वीन एन मोनार्क थी और क्वीन एन ने लिटरेचर के लिए कोई भी ऐसा कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं किया. इसी वजह से क्वीन एन के टाइम में जितने भी राइटर्स थे, जितने भी पोएट्स थे, उन सब का कोई ना कोई मेन बिजनेस होता था और उनका साइड बिजनेस लिटरेचर हुआ करता था. जबकि अलेक्जेंडर पोप का और कोई बिजनेस नहीं था और कोई प्रोफेशन नहीं था अदर देन लिटरेचर. और उन्होंने अपने वर्क में इतनी ज़्यादा सफलता पाई कि उन्होंने ट्विकिनहैम में विला खरीदा. एंड ट्विकिनहैम में उस वक्त विला खरीदना एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात होती थी, बिकॉज ट्विकिनहैम वॉज द रेजिडेंस ऑफ इलीट क्लास पीपल. उस टाइम में इलीट क्लास वहाँ पे रहती थी. तो ट्विकिनहैम में विला खरीदना उस वक्त बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात थी और इसी वजह से पोप को वास्प ऑफ ट्विकिनहैम भी कहा जाता है. So again, this is very important question. Who is known as Wasp of Twickenham? Alexander Pope. Alexander Pope was a member of Scribblers Club. Scribblers Club के जो 5 important members हैं, John Gay, Jonathan Swift, Thomas Parnell, John Arbuthnot and Alexander Pope. ये 5 important members हैं Scribblers Club के. Scribblers Club was formed in 1713. और ये सारे सेटायरिस्ट हैं. पोप के इम्पॉर्टेंट वर्क हैं, उनका फर्स्ट वर्क है द पैस्टोरल्स. दिस वर्क वॉज रिटन बाय पोप व्हेन ही वॉज 16 ईयर्स ऑफ एज. जब वो 16 साल की उम्र के थे तो उन्होंने ये पैस्टोरल्स लिखा. विंडसर फॉरेस्ट, एस्से ऑन क्रिटिसिज्म, द रेप ऑफ लोक, होमर ट्रांसलेशन इन इंग्लिश, इलियाड एंड ओडिसी, द डंसियाड, एसेज ऑन मैम, Epistle to Dr. Arbuthnot, 2 dialogues entitled 1758. So these are very important work of Alexander Pope. Homer ne Iliad or Odyssey ki translation English mein ki thi with the help of 2 scholars, Phantom and Broom. So this is important question. Who were the 2 scholars who helped Homer
who helped Alexander Pope to translate Homer's Iliad and Odyssey. It was Phantom and Broom. So one by one इनके important works को देखते हैं. First important work is Epistle to Dr. Arbuthnot. Dr. Arbuthnot Alexander Pope के friend थे. Epistle means verse letter. ऐसा letter जो कि verse में लिखा हुआ हो. So Epistle to Dr. Arbuthnot एक satirical poem है. This is addressed to the friend Dr. Arbuthnot जो physician थे. और ये इन्होंने 1735 में फर्स्ट टाइम ये पब्लिश हुई थी और ये तब लिखी गई थी जब अलेक्जेंडर पोप को पता लगा कि उनके फ्रेंड डॉक्टर आर्बथनॉट की डेथ होने वाली है. ही इज अबाउट टू डाई. सो पोप डिस्क्राइब्ड इट एज अ मेमोरियल ऑफ देयर फ्रेंडशिप. एक अपनी फ्रेंडशिप की यादगार इसको माना है एपिस्टल टू डॉक्टर आर्बथनॉट. सो द क्वेश्चन कैन कम, name the poem by Alexander Pope which is called as Memorial of Friendship between Dr. Arbuthnot and Alexander Pope. It is Epistle to Dr. Arbuthnot. ये friendship की निशानी माना गया है. ये heroic couplet में लिखा गया है. Alexander Pope के सारे work heroic couplets में लिखे गए हैं. Epistle to Dr. Arbuthnot की ओपनिंग लाइन्स हैं, शट शट द डोर गुड जॉन फेटिक्ड आई सेट. इसमें अलेक्जेंडर पोप भागे भागे डॉक्टर आर्बथनॉट के पास आते हैं और दरवाज़ा खटखटाते हैं और कहते हैं, और बडिंग पोएट्स जो उनके पीछे पीछे भाग रहे होते हैं उनके उनको सटायर करते हैं, उनके उनको क्रिटिसाइज करते हैं और उन बडिंग पोएट्स को वो डॉग्स की तुलना में कहते हैं. वो कहते हैं कि दे आर लाइक डॉग्स. और चीप क्रिटिक्स को भी उन्होंने क्रिटिसाइज किया है और उनको डंकीज और फूल्स कहा है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पोएम. इसमें पोप ने सटायर किया है एम्ब्रोस फिलिप्स को, एडिसन को, लॉर्ड हैलिफैक्स को और लॉर्ड हार्वे को. इसमें एडिसन को उन्होंने एटिकस कहा है. तो दिस क्वेश्चन कैन ऑल्सो कम कि इसमें एटिकस, इस पोएम में एटिकस किसको कहा है? एडिसन को. एडिसन को बारे में उन्होंने लिखा है कि डेट ही इज जीनियस बट ही वॉन्ट्स टू डोमिनेट द लिटररी वर्ल्ड. लिटररी वर्ल्ड को वो डोमिनेट करना चाहते हैं. ही कॉल्ड एडिसन कोवर्ड एज एडिसन अटैक्स मैनी राइटर्स बट ही फियर्स बींग अटैक्ड बाय देम. एडिसन क्रिटिसाइज तो करते हैं मैनी राइटर्स को बट उनको डर लगता है कि और राइटर्स उनको क्रिटिसाइज ना करें. तो एक नोटेबल लाइन है, विलिंग टू वूंड येट अफ्रेड टू स्ट्राइक. ये किस कॉन्टेक्स्ट में कहा है? किसके कॉन्टेक्स्ट में? एडिसन के कॉन्टेक्स्ट में कहा है. इन्होंने एम्ब्रोस फिलिप्स को प्लेगियरिस्ट भी कहा है. सो प्लेगियरिस्ट किसको कहा है? एम्ब्रोस फिलिप्स को. एटिकस किसको कहा है? एडिसन को. लॉर्ड हैलिफैक्स के बारे में उन्होंने लिखा है दैट ही लव्ड बीइंग फ्लैटर्ड. ही लव्ड बीइंग बटरिंग. बटरिंग उनको पसंद है. ही कॉल्ड लॉर्ड हार्वे एज स्पोरस. सो स्पोरस किसको कहा है? लॉर्ड हार्वे. और स्पोरस क्या होता है? स्पोरस इज अ मैन हु ड्रिंक्स द मिल्क ऑफ डोंकी. He is capable only to kill a butterfly with his wheels. So again, very important line. Who breaks a butterfly on a wheel? ये किस context में कहा है? Lord Harvey के context में कहा है. So this is very important question, very important poem जिसमें बहुत important questions हैं. जैसे कि Atticus किसको कहा है? Edison को कहा है. Plagiarist किसको कहा है? एम्ब्रोस फिलिप्स को कहा है. स्पोरस किसको कहा है? लॉर्ड हार्वे को. एंड दीज टू आर वेरी इंपॉर्टेंट नोटेबल लाइन्स. हिज नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क इज एन एस्से ऑन क्रिटिसिज्म. एन एस्से ऑन क्रिटिसिज्म बेसिकली ये वर्स एस्से है. मतलब ये प्रोज में नहीं लिखा गया है, ये वर्स में लिखा गया है. सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि ऐसा तीन चार एसेज दे रखे होंगे और उसमें पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा एसे प्रोज में नहीं है. सो एसे ऑन क्रिटिसिज्म दिस इज इन
was. This essay on criticism is divided into three parts. Iske kuch notable quotes hain. To err is human, to forgive divine. Very important line. This is taken from an essay on criticism. A little learning is a dangerous thing. Again, it is the important line from an essay on criticism. Fools rush in where angels fear to tread. This is very important line. Fools rush in where angels fear to tread. E.M. Foster's ne ye wala title where angels fear to tread isi se hi liya hai for his novel. Inki novel 1905 mein publish hui thi, Where Angels Fear to Tread by E.M. Foster. Aur ye title inhone Fools Rush In Where Angels Fear to Tread se liya hai, jo ki an essay on criticism se hai. Essay on Criticism is written by Alexander Pope. This is verse essay. Whereas Essay in Criticism, it is by Matthew Arnold. True ease in writing comes from art, not chance, as those move easiest who have learned to dance. This is again very important quote from Essay on Criticism. That means poets are made, not born. True ease in writing comes from art, not chance, as those move easiest who have learned to dance. Essay on Criticism was attacked by John Dennis, who appears in Pope's satires, The Denunciad. So, Essay on Criticism ko attack kiya tha John Dennis ne. और पोप के सटायर द डंसियार्ड में भी उन्होंने जॉन डेनिस को सटायर क्रिटिसाइज किया था. एसे ऑन क्रिटिसिज्म इज रिटन इन ट्रेडिशन ऑफ एरिस्टोटल. अगेन वेरी इंपॉर्टेंट कोट. ट्रू विट इज नेचर टू एडवांटेज ड्रेस. व्हाट ऑफ वाज थॉट बट नेवर सो वेल एक्सप्रेस्ड. मीनिंग ट्रू विट इज नॉट सेइंग एनीथिंग न्यू. कोई नई बात कहना ट्रू विट नहीं है, बल्कि अनअर्थिंग व्हाट ऑलरेडी एग्जिस्ट एंड मेकिंग इट क्लियरर पीपल. बल्कि जो पहले से ही एग्जिस्ट हैं, जो पहले से ही बातें एग्जिस्ट हैं, उनको क्लियर तरीके से लोगों तक पहुंचाना, इसको हम ट्रू विट कहते हैं. किसी नई बात को बताना ट्रू विट नहीं है, बल्कि पुरानी बातों को ही बिल्कुल लोगों तक पहुँचाना, ये ट्रू विट है. ट्रू विट इज नेचर टू एडवांटेज ड्रेस. What oft was thought, but never so well expressed. An essay on criticism say, ye bahut important lines hai. To err is human, to forgive divine. A little learning is a dangerous thing. Fools rush in where angels fear to tread. And these two important quotes are also from an essay on criticism. Pope ka next important work hai, The Dunciad. Dunciad is inspired by John Dryden's Macflecknoe. Dryden ki Macflecknoe se ye inspired hai. And it is the comic version of Virgil's Aeneid. Virgil ki Aeneid ka ye comic version hai. So again, it is mock heroic poem. Isme Dunciad mein King of Dunces Tybalt ko kaha gaya hai. Tybalt ko King of Dunces kaha gaya hai. Aur Tybalt is actually representing Theobald. Theobald उस टाइम के पोएट हुआ करते थे जिसको एलेक्जेंडर पोप ने क्रिटिसाइज किया है. आफ्टर कंप्लीट रिवीजन ऑफ द पोएम, जब ये थियोबाल्ड के बारे में उन्होंने लिख लिया, तो हीरो जो थियोबाल्ड है वो रिप्लेस हो गया था कॉलीसिपर से. कॉलीसिपर को किंग ऑफ डंसेस बाद में बताया गया. पहले थियोबाल्ड को किंग ऑफ डंसेस बताया गया और अगले रिवीजन में पोएम, नेक्स्ट पोएम के रिवीजन में उसको कॉलीसिब्बर को किंग ऑफ डंसेस कहा गया. कॉलीसिब्बर उस टाइम के पोएट लॉरेट थे. 1715 टू 1757 वो पोएट लॉरेट की उपाधि में रहे. सो द डंसियार्ड इज मॉक हीरोइक पोएम. पहले इसमें किंग ऑफ डंसेस थियोबाल्ट को बताया गया और बाद में कॉलीसिब्बर को.
His next important work is an essay on criticism. Again, it is not prose, it is verse essay. Essay on Man is a philosophical poem. This poem shows man relation to universe. The man's relation to universe is shown in an essay on criticism. This poem is an attempt to vindicate the ways of God to man. मिल्टन की जैसे पोएम की मेन थीम थी टू जस्टिफाई द वेज ऑफ गॉड टू मैन, जबकि इसके अंदर एसे ऑन मैन की ये मेन थीम है विंडिकेट द वेज ऑफ गॉड टू मैन. सी द डिफरेंस, एसे ऑन मैन विंडिकेट द वेज ऑफ गॉड टू मैन, मिल्टन्स पैराडाइज लॉ जस्टिफाई द वेज ऑफ गॉड टू मैन. सो एन एसे ऑन मैन इज हैज़ फोर एपिस्टल्स, फोर लेटर्स हैं इसके अंदर, फोर वर्स लेटर हैं. एंड इट इज दिस एसे ऑन मैन इज बेस्ड ऑन द आइडियाज ऑफ लॉर्ड बॉलिंगब्रोक. लॉर्ड बॉलिंगब्रोक के आइडियाज से ये बेस्ड है, एन एसे ऑन मैन. द रेप ऑफ लॉक. द रेप ऑफ लॉक इज द मोक हीरोइक पोएम एंड इट इज द पैरेडी ऑन इलियाड. होमर की इलियाड की पैरेडी है. 1712 में जब ये पब्लिश हुई थी तब इसके टू कैंटोस थे. इट वॉज रीपब्लिश्ड इन 1714, फाइव कैंटोस. अगेन इट वॉज पब्लिश्ड इन 1717 व्हेन क्लैरिसा स्पीच वॉज ऑल्सो एडेड. तो फाइनल वर्जन में फाइव कैंटोस थे और क्लैरिसा की स्पीच को ऐड किया गया था. दिस पोयम इज बेस्ड ऑन एक्चुअल इंसिडेंट टोल्ड बाय पोप्स फ्रेंड जॉन कैरल. जॉन कैरल पोप के फ्रेंड थे, उन्होंने एक स्टोरी बताई, उन्होंने कहानी बताई, एक्चुअल इंसिडेंट बताया जिस पे ये बेस्ड है, द रेप ऑफ लोक. जॉन कैरल ने अराबेला फर्मर और लॉर्ड पीटर की कहानी बताई थी, जो कि एक्चुअली वो एक्चुअल कहानी बताई थी, रियल कहानी बताई थी, जिसके अंदर लॉर्ड पीटर ने अराबेला फर्मर के लॉक ऑफ हेयर को कट कर दिया था, जिसकी वजह से इनकी फैमिलीज में भी दरारें आ गई थी. और ये दोनों, लॉर्ड पीटर और अराबेला फर्मर, ये हाई सोसाइटी से बिलोंग करते थे. सो दिस रेप ऑफ लॉक सेटराइजेस द फैशन ऑफ हाई सोसाइटी. अराबेला फर्मर को इसमें रिप्रेजेंट कर रही है बेलिंटा एंड लॉर्ड पीटर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं बैरन. सो बेलिंटा एंड बैरन, दीज आर टू मेन इम्पॉर्टेंट करेक्टर्स जो कि अराबेला फर्मर और लॉर्ड पीटर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. पोप कॉन्ट्रीब्यूटेड टू एडिसन्स प्ले कैटो द स्पेक्टेटर एंड गार्जियन. एडिसन का स्पेक्टेटर था, गार्जियन था, ये सारे इनके एसेज थे और उनके प्ले कैटो में भी उनका कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है. पोप ने लिखा था, मैन नॉट अफ्रेड ऑफ गॉड, अफ्रेड ऑफ मी. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कोट रिटन बाय एलेक्जेंडर पोप. पोप फाइंड होमर अनइक्वल फायर एंड रप्चर. पेरीफ्रेसिस और सर्कमलोक्यूशन मीन्स राउंड अबाउट वे ऑफ एक्सप्रेशन. मतलब कि किसी भी चीज़ को बहुत बिल्कुल डायरेक्ट ना कह के उसको घुमा फिरा के कहना, दिस इज कॉल्ड पेरीफ्रेसिस और सर्कमलोक्यूशन. और पोप इन वर्ड्स का बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते, सर्कमलोक्यूशन का यूज़ करते थे. जैसे इंस्टेड ऑफ राइटिंग फिश, पोप यूज़ करते थे फनी प्रे. सो दिस इज एग्जाम्पल ऑफ सर्कमलोक्यूशन. कप की जगह यूज करना अर्थ ऑफ चाइना. सो अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हु यूज्ड सर्कमलोक्यूशन. सो सर्कमलोक्यूशन इज रिलेटेड टू एलेक्जेंडर पोप, दैट मीन्स राउंड अबाउट वे ऑफ एक्सप्रेशन. सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने पोप के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स और पोप के बारे में पढ़ा. सो इफ यू लाइक माई वीडियो देन प्लीज़ प्रेस द लाइक बटन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू.